यार गोली मार का रास्ता तो बताओ। गोली मार का? गोली मार इंक्वायरी ऑफिस। ये सीधा जाओ, गोली मार बता। मॉडल पार्क भी हो तो कोई मॉडल पार्क भी है। हाँ आप वही जाओ, गोली मार का। हाँ बिल्कुल सीधा जाए सर। यहाँ से? हाँ मतलब पुल उतर के? हाँ पुल उतर के उसके बाद पुल उतर के कहाँ जाए? बता देना उस्ताद किधर। अगर गोली मारनी जियाउद्दीन चल भाई पहले गोली मार को तो निपट ले, उस बंदे से तो चरस ले ले। उस्ताद रास्ता तो बात तो सुनो यार। हाँ ये सीधा गोली मार बंदा इंक्वायरी ऑफिस जाना हम लोग को मॉडल पार्क। रक्षा जाता है डायरेक्ट पेट्रोल। कौन सा रुक जाएगा? उस्ताद थोड़ा सा सही से तो बता दे यार। क्या हो गया यार? नाक लगाइए यार। ऐसे बता रहा उस्ताद, तुझे रास्ता ही नहीं पता। सामने चले जाना यार, रोड सीधा ये रोड सीधा यूं जा रहा है। हाँ तो हमें यूं नहीं जाना ना यार, हमें यूं घूम के जाना है पीछे। हम लोग पैदल चले आएंगे। अरे तो बता, यहाँ से यूं सीधा हम कह रहे हैं हम यहाँ से अगर घूम के जाएं तो हम पहुँच जाएंगे। नहीं पैदल तो दूर है। पैदल दूर है। चिंची जाता है। हाँ क्या नाम है चिंची का? नाम बता दो। जाएगा ये वाला वन। सामने किसी के बाद जो पूछ लेना चला जाए 17। अच्छा बात तो सुनो यार, एक मिनट भाई। गोली मार इंक्वायरी आप बता दोगे किधर पर है? आप ये पुल पे चढ़े? हाँ पुल पे चढ़े। पुल उतरोगे जैसे उल्टे हाथ पे इंक्वायरी। ये पुल चढ़े? ये तो पेट्रोल पंप है अन्नू भाई। अच्छा बहुत बहुत शुक्रिया भाई आपका यार। वालेकुम भाई। इधर तो आ जाओ यार। यार क्या हो गया? भाग रहे हो? क्यों डर रहे हो इतना यार? यार ये बताओ इंक्वायरी ऑफिस किधर पड़ेगा? नागोबाद आगे जाओगे ब्रिज क्रॉस हो गया। ये वाला ब्रिज सही क्रॉस कर दिया। अरे तो बता दो सही से इशारे से यार, हमें नहीं पता, हम लोग दूर से भटके सरजानी से आए हैं यार। यार बुलाना साहब हंस रहे हो यार? क्यों तो यार बताओ यार। मजाक कर रहे हैं क्या? फुल ब्रिज क्रॉस करो आगे। कर लिया यार उस्ताद सही से बता आगे दे मॉडल यार, पार्क पता है। नहीं क्या कर रहा है यार। मॉडल पार्क है। अरे यार क्या हो गया मसले पे यार? थोड़ा सा और लगवा लो फिर। अरे यार बताओ ना चाचा किधर पड़ेगा? मैं नहीं बताना है। अरे यार बताओ तो सही। अरे यार बताओ किधर पड़े उस्ताद, मुझे पता ही नहीं है यार। ये इंक्वायरी ऑफिस का पता तो बता दो। गोली मार। हाँ गोली मार जाने का गोली मार यार जाना भाई, इधर गोली मार ये कोई सीधा है भाई। यहाँ से सीधा का रास्ता तो बता दो। यहाँ से आप ऐसे जाएंगे, सीधा रोड पकड़ना है, पुल पे चढ़ के आगे आ जाएगा। गोली मार यार वहाँ सैफुल्ला वो से जाना है। नहीं पहले उधर चलते हैं जो टाइल्स मुझे की बात। सैफुल्ला से चर्च लेनी है यार, बहुत तलब हो रही है यार। अबे यार भाई वही जगह बता दो। सैफुल्ला पता है? मैं यार तू बता तो सही यार। मैं तो बात तो सुनो, बता दो ये। साथ बता दो दे, पहले बता दो। नहीं बता दे। मैं तो सैफुल्ला नहीं नहीं यार, पता। बता दो यार। सैफुल्ला नहीं पता। कुछ और पता है? तलब हो रही है यार, समझा? जहाँ से कहीं से मिलती हो। अरे बात तो सुन। अच्छा एक मिनट बात सुन लो भाई। भाई हाँ 1 मिनट तो इधर आ जाओ यार। क्यों नाराज हो रहे हो? इधर तो आओ, हम भी नहीं पीते यार। चर्च इधर तो आओ। वहाँ से एक प्रैंक शूट करे। अच्छा कैमरा में हाथ दिला दो उधर। हाँ दिला दो। बोलो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना बोल दो। ये कौन सा चैनल? मूवमेंट गेमर। अरे इधर तो मूवमेंट आप बोल गेमर दो यार। हाँ डर रहा क्यों है? अरे हाथ तो हिला दे यार। हॉस्पिटल जाना है। एक जादू बॉल आगे वाला और एक मुजाहिद वाला, इस वाले पे जाना ना। ये मेरे को तो ये नोट दुकान आगे का करो ना, इधर जाना ना। यहाँ से स्ट्रेट जाओ। मैं तो नया आया हूँ, आप इनको बता दो। आते मुल्ला बता दे, बड़ी दुकान है। हाँ पता होगा ना यार। निकलो जाओ यार बता दो। वो उनकी वजह से मैंने बताया। आप कहाँ का ये नोट? यार उस्ताद यहाँ से जाना जाओ। गंदा नस्ल हो रहा है बस। यहाँ से जाना जाओ। यहाँ से यार यहाँ से जाना जाओ। यहाँ से चल जाओ। यहाँ से ये इजी पड़ेगा। ये वाला जी पड़ेगा।
स्ट्रेट जाकर राइट हैंड पे टर्न हो जाएगा। यहाँ से आगे स्ट्रेट ही आगे।